ਕਨਵਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਨੇ ਇੱਕ ਸੁਪਨਾ ਦੇਖਿਆ ਸੀ ਭਾਰਤੀ ਫੌਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਦਾ, ਪਰ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਰਤੀ ਦੇਖਣ ਗਿਆ ਤੇ ਸਫਲ ਹੋ ਗਿਆ, ਪਰ ਉਸ ਨੇ ਆਪਣਾ ਸ਼ੌਂਕ ਨਹੀਂ ਛੱਡਿਆ। ਜਦੋਂ ਬਾਹਰ ਚਲਾ ਗਿਆ, USA ਚਲਾ ਗਿਆ, ਉੱਥੇ ਵੀ ਉਸਨੇ ਆਪਣਾ ਸੁਪਨਾ ਪੂਰਾ ਕਰਨ ਦੀ ਪੂਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ। ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਆਪਣੇ ਧਰਮ ਨੂੰ ਵੀ ਨਾਲ ਹੀ ਰੱਖਿਆ, ਕਕਾਰ ਦੀ ਵੀ ਪਰਮਿਸ਼ਨ ਲਿੱਤੀ ਤੇ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਫੌਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਰਤੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਉਹਦੇ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਨਵਰਪ੍ਰੀਤ ਦੀਆਂ। ਜੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਕਨਵਰਪ੍ਰੀਤ ਦੀ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਹੀ ਉਹਨੂੰ ਫੌਜ ਦਾ ਕਾਫੀ ਸ਼ੌਂਕ ਸੀ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਚਪਨ 'ਚ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦਾ? ਬਚਪਨ 'ਚ ਬਸ ਉਹਦਾ ਇੱਕ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹਿਆ BSF ਸੀਨੀਅਰ ਸੈਕੰਡਰੀ ਸਕੂਲ ਦੇ 'ਚ, ਉੱਥੇ ਉਹਨੇ ਡੇਲੀ ਦੇਖਣਾ ਡਰੈਸ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ, ਮਾਰਚ, ਸਲਿਊਟ, ਅਤੇ ਕ੍ਰੇਜ਼ੀ ਸੀਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਫੌਜ ਦੇ 'ਚ ਜਾਵਾਂ। ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਹੀ ਉਹਨੇ ਆਪਣਾ ਦੱਸਤਾ ਸੀ ਕਿ ਮੇਰੀ ਇੱਛਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਠੀਕ ਹੈ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਜੇ ਤੇਰੀ ਇੱਛਾ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਉਹਨੇ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟਰਾਈ ਕੀਤਾ SSB ਦੇ ਥਰੂ ਜਾਣ ਦੀ, ਪਰ ਅਸਫਲ ਹੋ ਗਿਆ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਨਹੀਂ ਪੂਰਾ ਕਰ ਸਕਿਆ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਵਗੈਰਾ। ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 2018 'ਚ ਚਲਾ ਗਿਆ USA, ਉੱਥੇ IT ਸੈਕਟਰ 'ਚ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨੇ ਇੱਥੇ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ BTECH ਕੀਤੀ ਸੀ ਕੰਪਿਊਟਰ ਸਾਇੰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਇਹਨੂੰ ਆਪਸ਼ਨ ਮਿਲੀ, ਕਿਤੇ ਮਿਲਿਆ। ਮੈਂ ਬਚਪਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਜਦੋਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ BSF ਸਕੂਲ ਜਾਂਦਾ ਸੀ, ਅਤੇ ਆਣ ਕੇ ਜੋ ਦੇਖਦਾ ਸੀ ਉਹ ਘਰ ਵੀ ਕਰਦਾ ਹੋਣਾ, ਸਲੂਟ ਮਾਰਨੇ ਜਾਂ ਹਾਂ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦੇ ਇਹਨੂੰ ਕਈ ਵਾਰੀ ਉਹ ਡਰੈਸਿਸ ਵੀ ਲਿਆ ਕੇ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਣੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਸ਼ੌਂਕ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਮਿਲਟਰੀ ਡਰੈਸ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪਵਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਉੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਡਰੈਸਿਸ ਉਹਨੇ ਪਾਈਆਂ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦੀਆਂ। ਅਤੇ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਹੀ ਸ਼ੌਂਕ ਸੀਗਾ ਉਹਨੂੰ, ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਦੇ 'ਚ ਵੀ ਕਾਫੀ ਅੱਛਾ ਸੀ, ਖੇਲਣ ਕੁੱਦਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ, ਪੜ੍ਹਾਈ 'ਚ ਵੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਸੀਗਾ। ਅਕਸਰ ਕਨਵਰਪ੍ਰੀਤ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਵੀ ਫੌਜ ਦੀ ਕਰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੋਣਾ? ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਈਵਨ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਸਟੂਡੈਂਟ ਲਾਈਫ 'ਚ ਏਅਰਫੋਰਸ 'ਚ ਇੰਡੀਅਨ ਏਅਰਫੋਰਸ ਸਿਲੈਕਟ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ, ਪਰ ਬੀਂਗ ਦਾ ਓਨਲੀ ਸਨ, ਇਕੱਲਾ ਇਕੱਲਾ ਬੱਚਾ ਸੀ ਮੈਂ ਘਰ 'ਚ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਿਆ। ਮਾਤਾ ਇਕੱਲੇ ਸੀਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਫਾਦਰ ਦੀ ਡੈਥ ਬੜੇ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦਿਆਂ ਮੇਰੇ ਹੋ ਗਈ ਸੀਗੀ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜਾ ਸਕਿਆ। ਉਹਨੂੰ ਇੱਕ ਕਰੇਜ਼ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਸੀ, ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਸੀ, ਅਤੇ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹ ਜੀਨਸ ਦੇ ਥਰੂ ਗਿਆ ਉਹਨੂੰ, ਅਤੇ ਮੁੜ ਕੇ ਉਹਨੇ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਸਟੈਪ ਲਿਆ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਉਹਦਾ ਪੂਰਾ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ। ਬਿਲਕੁਲ, ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸ਼ੌਂਕ ਬਹੁਤ ਸੀ, ਅਕਸਰ ਪਿਓ ਪੁੱਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕੀ ਗੱਲਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ? ਡਿਸਕਸ਼ਨਸ ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿਸ ਲਾਈਨ 'ਚ ਜਾਵਾਂ, ਏਅਰਫੋਰਸ, ਆਰਮੀ ਜਾਂ ਨੇਵੀ, ਅਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਹਦਾ ਕਰੇਜ਼ ਆਰਮੀ ਵੱਲ ਸੀ, ਮੇਰਾ ਆਪਣਾ ਏਅਰਫੋਰਸ ਸੀਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਸਟੂਡੈਂਟ ਲਾਈਫ 'ਚ NCC ਵੀ ਰੱਖੀ, ਏਅਰ ਵਿੰਗ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ, ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸ਼ੌਂਕ ਆਰਮੀ ਦਾ ਸੀਗਾ, ਥਲ ਸੈਨਾ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆਪਾਂ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਮੈਂ ਠੀਕ ਹੈ, ਅੱਛਾ ਤੇਰਾ ਸਟੈਪ ਅੱਛਾ, We are with you, ਅਸੀਂ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਹਾਂ, ਜੋ ਵੀ ਕਰਨਾ ਪਿਆ ਕਰਾਂਗੇ। ਜਦੋਂ ਭਾਰਤੀ ਫੌਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸਫਲ ਹੋ ਗਿਆ ਤਾਂ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਬੱਚੇ ਦਾ ਮਨ ਟੁੱਟ ਜਾਂਦਾ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫਿਰ ਉਸ ਨੂੰ ਸਾਂਭਿਆ ਤੁਸੀਂ? ਉਹਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਇਹੀ ਮੋਟੀਵੇਟ ਕੀਤਾ ਕਿ ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ ਟਰਾਈ ਕਰਾਂਗਾ, ਪਰ ਦੁਬਾਰਾ ਟਰਾਈ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹੀ ਸਾਲ ਦਾ ਗੈਪ ਸੀ, ਇਨ ਬਿਟਵੀਨ ਉਹ IT ਸੈਕਟਰ 'ਚ ਨੌਕਰੀ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਿਆ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਥੋੜ੍ਹਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿੱਦਾਂ ਕਹਿ ਲਓ ਵੀ ਦੂਰ ਹੁੰਦਾ ਗਿਆ, ਪਰ ਮਨ 'ਚੋਂ ਗਈ ਨਹੀਂ ਚੀਜ਼ ਉਹਦੀ, ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਉਹਨੇ ਉੱਥੇ ਹੁਣ USA ਜਾ ਕੇ ਪੂਰੀ ਕੀਤੀ। USA ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੈਅ ਕੀਤਾ ਉਸ? USA ਉਹਦੇ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਸਪਾਊਸ ਵੀਜ਼ੇ 'ਤੇ, ਉਹਦੀ ਇੰਗੇਜਮੈਂਟ ਹੋਈ ਸੀ, ਲੜਕੀ ਉੱਧਰ ਦੀ ਹੈ, USA ਬਹੁਤ ਸਿਟੀਜ਼ਨ ਹੈ, ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਫਿਰ ਸਪਾਊਸ ਵੀਜ਼ੇ 'ਤੇ ਗਿਆ, ਜਾ ਕੇ 18 'ਚ ਇਹਦੀ ਮੈਰਿਜ ਹੋਈ, ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਨੇ ਆਪਣੇ ਉਹਨੂੰ ਸਟੈਬਲਿਸ਼ ਕੀਤਾ ਫਿਰ IT ਸੈਕਟਰ ਦੇ 'ਚ, ਕਿਉਂਕਿ ਲਾਈਨ ਉਹ ਹੋਈ ਹੈ ਇਹਦੀ। ਅਤੇ ਪਰ ਇਹ ਜਿੱਦਾਂ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ 'ਤੇ ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਆਰਮੀ ਰਿਲੇਟਿਡ ਮਟੀਰੀਅਲ ਮੈਟਰ ਦੇਖਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਇਹਦਾ ਲਿੰਕ ਬਣਿਆ ਇੱਕ ਸਰਜਨ ਟੇਲਰ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਰਿਕਰੂਟਿੰਗ ਏਜੰਟ ਸੀ ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ, USA Army ਦਾ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹਦਾ ਕੰਟੈਕਟ ਹੋਇਆ, ਡਿਸਕਸ਼ਨਸ ਹੋਈਆਂ, ਉਹਨੇ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਮੋਟੀਵੇਟ ਕੀਤਾ ਕਿ ਯੂ ਕੈਨ ਜੁਆਇਨ ਈਵਨ ਨਾਓ, ਇਹਦੇ 'ਚ ਏਜ ਦਾ ਕੋਈ ਚੱਕਰ ਨਹੀਂ, ਮਤਲਬ ਜਜ਼ਬਾ ਦੇਖ ਕੇ ਉਹਨੇ ਇਹਦਾ ਇਹਨੂੰ ਮਤਲਬ ਕਿ ਮੋਟੀਵੇਟ ਕੀਤਾ ਕਿ ਤੂੰ ਹਾਲੇ ਵੀ ਜੁਆਇਨ ਕਰ ਸਕਦਾ ਜੇ ਤੇਰੀ ਇੱਛਾ ਹੈ। ਫਿਰ ਇਹਨੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਕੀਤੀ, ਆਪਾਂ ਫਿਰ ਇਹਦਾ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ, ਕਿਹਾ ਠੀਕ ਹੈ, We are with you, ਤੂੰ ਟਰਾਈ ਕਰ, ਸਿਲੈਕਸ਼ਨ ਹੋਣੀ ਜਾਂ ਨਾ ਹੋਣੀ ਇੱਕ ਅਲੱਗ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਤੂੰ ਟਰਾਈ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ। ਜਦੋਂ ਫੋਨ ਆਇਆ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੋਈ ਮਦਦ ਕਰ ਰਿਹਾ ਫੌਜ 'ਚ ਜਾਣ ਲਈ USA ਦੀ, ਅਤੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਲੱਗਿਆ, ਕੀ ਉਸ ਵੇਲੇ ਮਨ 'ਚ ਕੀ ਹੈ? ਮਤਲਬ ਵੈਰੀ ਪ੍ਰਾਊਡ ਫੀਲਿੰਗ ਕਿ ਚਲੋ ਇੱਥੇ ਲੋਕਲ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਬਾਈ ਚਾਂਸ ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਈ ਵਾਰੀ ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਨ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਜੇ ਨਹੀਂ ਸਿਲੈਕਟ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਉੱਥੇ ਟਰਾਈ ਕਰੇ ਸ਼ਾਇਦ ਉੱਥੇ ਸਿਲੈਕਟ ਹੋ ਜਾਏ, ਔਰ ਸਿਲੈਕਟ ਹੋ ਵੀ ਗਿਆ। ਕਹਿੰਦੇ ਉਸ ਲਈ ਉਹਨੂੰ ਕਾਫੀ ਦਿੱਕਤਾਂ ਦਾ ਵੀ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨਾ ਪਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਣੇ ਧਰਮ ਨੂੰ ਵੀ ਨਾਲ ਹੀ ਰੱਖਿਆ, ਕਕਾਰ ਦੀ ਵੀ ਪਰਮਿਸ਼ਨ ਲਿੱਤੀ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਕਾਫੀ ਸਮੇਂ ਵੀ ਲੱਗਿਆ, ਕਾਫੀ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਵੀ ਆਈਆਂ। ਕੀ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਆਈਆਂ, ਕਿੰਨੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਪਰਮਿਸ਼ਨ ਮਿਲੀ, ਕਿਹਨਾਂ ਨੇ ਪਰਮਿਸ਼ਨ? ਇੱਕ ਤਾਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਬੰਦਾ ਉੱਥੇ ਨਾ ਇੱਕ ਓਥ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਜਿੱਦਾਂ ਸਪੋਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਐਨਰੋਲਮੈਂਟ ਕਰਾ ਦਿੱਤੀ,
उस तो बाद एक ओथ दवा के ते ट्रेनिंग सेंटर भेज देंगे ने। इनू ओथ लैन तो बाद काफ़ी टाइम लग गया, ईवन आई कैन से कि 7-8 महीने सिर्फ इस केस करके कि अपनी रिलीजियस अकोमोडेशन लैनी सी। जिदा टर्बन दाढ़ी कड़ा जो पांच ककार जिहड़े साडे ने वो नाल रखने ने, भी मैं इन्हां तो बिना नहीं जा सकता। वो परमिशन फिर इनू स्टैप लेंदे लेंदे 7-8 महीने बाद मिली और मेजर जनरल लैवल का जिहड़ा US आर्मी ऑफिसर सी उन्हें परमिशन दिती। उस तो बाद फिर इहदा सिलेक्शन हो गया। कन्वरप्रीत की ट्रेनिंग शुरू हो गई, ट्रेनिंग उन्हें बेसिक कॉम्बैट ट्रेनिंग जी है जी कि तकरीबन 14-15 हफ्ते की है, वह कंप्लीट हो गई है। वो एक स्टैप यूज़ करते हैं ग्रैजुएशन सैरेमनी, वो यदि हो गई है। नाउ ही इज़ ए सोल्जर, मतलब अपने सोल्जर कह सकता। तो हूँ यदि अपनी एडवांस ट्रेनिंग अपने फील्ड जिन्होंने आप IT सैक्टर कह सकते हैं, फिलहाल यदि मेरा ख्याल सिलेक्शन है फाइनांस डिपार्टमेंट के, क्योंकि हले सिटीजन नहीं है। तो हूँ यदि अपनी फाइनांस सैक्टर कम IT सैक्टर वो ट्रेनिंग एडवांस ट्रेनिंग शुरू होनी है। तो फोन अक्सर आता ही होना है, गलबात भी होती होनी है, किस तरह का लगता है की गलत? बहुत वधिया, हर वेले जदों की न्यूज़ अपने इंडिया च चली है कि वो सिलेक्ट होया मुंडा, पहला तो बधाइया ही बहुत ज़्यादा आ रही हैं जिहड़ी कि असीं उहदे नाल शेयर करी दियां। फिर उन्हों उदा मोटीवेट करीदा भी तू ये ना सोची कला, क्योंकि उन्होंने घरों गया तकरीबन फरवरी का, हूँ कह लो जुलाई आ गया तो काफ़ी देर हो गई है। इन बिटवीन ग्रेजुएशन उहदी वाइफ उहदे उत्थे जसमीत कौर है, वह भी IT सैक्टर च है, वो उत्थे उन्हें मिलन गई सी, 3-4 दिन का टाइम मिले उन्होंने मिलन का। तो वह फिर वापस अपना कैलीफोर्निया आ चुकी है, तो वह फिर उत्थे फरदर ट्रेनिंग वास्ते है। पर यह भी सोल्जर बन चुका हूँ, अपनी फील्ड ट्रेनिंग है अपने फील्ड दे। बिल्कुल, जदों बच्चा सोल्जर बन जाता है एक बड़ा माण महसूस होता है, लोगों के भी फोन आते होने, किस तरह का लगता है? बहुत वधिया, वेरी प्राउड फीलिंग बीइंग मदर फादर, वाइफ ही मेरी नाल बैठी है, मतलब कि एक्सप्लेन नहीं कर सकते इन्ना प्राउड, क्योंकि साढ़े घर चों मेरे ईवन नानकियां दादकियां मेरे सहुरियां चों कोई नहीं है आर्मी में, ही इज़ द फर्स्ट परसन, तो वेरी प्राउड फीलिंग है, सानू बहुत खुशी है। बिल्कुल, कन्वरप्रीत दे मदर भी साढ़े नाल मौजूद है, उन्होंने भी गल करते हैं। बच्चों का अक्सर प्यार माँ के नाल होता है, कितना ना कि उसकी याद तो जरूर आती है भी दूर है, एक बन्ने माण भी महसूस होता है कि फौज च जाके उत्थे USA की फौज के भर्ती है। सब तो पहला तो मैं बधाई सबनों ही देवगी, क्योंकि कन्वरप्रीत सिंह ने बहुत अच्छा किया, अजे तक भी उत्थे होंदे हुए भी लेकिन माँ बाप का ध्यान बहुत रखता है, फोन करके डेली पुछता है, लेकिन असीं उन्हूं गुड न्यूज़ दिंदे रहने हाँ कि अज उसका फोन आया, अज उसका फोन आया, तेरा मीडिया दे विच एक नाम चल रहा है, और नाम चलन दे नाल जलंधर का नाम ही नहीं पूरे इंडिया का नाम जिहड़ा वो हाई हो रहा है कि एक सिख बच्चा ककारधारी बच्चा जिहड़ा वो US आर्मी दे विच गया है, वो एक प्राउड फील इंडिया वास्ते भी है, साढ़े BSF स्कूल वास्ते भी है, क्योंकि BSF स्कूल का बच्चा UKG तो पढ़ता होया 12वीं तक पढ़िया, लेकिन उसका एम जो सीगा उसने एम जो है पूरा धारण किया। बिल्कुल, जो गलबात होती है उस दे नाल की गलबात करते हो? उन्हूं यही कहने कि परमात्मा तेरे अंग संग है, कोई भी मुश्किल आती है अरदास करनी है, अरदास करनी है परमात्मा का नाम लेना है, तो उस तो बाद तेरा काम सारे सफल हो जाएंगे, लेकिन उसका हर स्टैप सफल होया, जिथे भी उन्हें कोई मुश्किल आई उसने परमात्मा नु याद किया, माँ बाप नु याद किया, उसकी वाइफ भी पूरी गुरसिख है जिसने पूरा उनका साथ दिता। 6 महीने हो गए हैं लेकिन उसकी वाइफ को असी 4-5 महीने लगा के आए हैं, लेकिन यह है कि हर काम दे विच उसके पिछे उसकी वाइफ, उसका भरा, भैन, असी माँ बाप ते बाकी फैमिली मैंबर सारे ही नाल हाँ, क्योंकि सारे ही प्राउड फील करते हैं, सारे प्राउड फील कर रहे हैं, क्योंकि एक साडा एक फैमिली मैंबर साडा आर्मी दे विच गया, US आर्मी दे विच गया, एक प्राउड फील है। तो मैं वही सवाल कर लगा सी कि तुसी मिल के आए कि नहीं, तुसी आप ही दसदा जदों मिले फिर किस तरह का लग्या, की गल्लां बातां? अस देखो असी बच्चे नूं तां नहीं मिले, बच्चे नूं तां असी CF करके आए सी 30 जनवरी नूं, क्योंकि 25 दिसंबर असी US पहुँचे,
एक महीना साढ़े नाल रहा। 30 दिसंबर नू असी उन्हूं होटल दे विच ड्रॉप करके आए क्योंकि फर्स्ट नू उन्दे उसने चले जाना सी साउथ कैरोलीना दे विच क्योंकि उसकी ट्रेनिंग सी शुरू हो जानी सी। ते उस तो बाद उन्हें जसमीत कौर साढ़े नाल गई, बाकी फैमिली मैंबर्स दियाँ सारियां दियाँ विशेज उन्दे नाल सी। असी उन्दे नाल सिर्फ हफ्ते बाद गल करदे सी, उन्हूं यही कि समझांदे सी कि तू फील नहीं करना, तू फोकस करना है अपने काम ते, अपनी ट्रेनिंग ते फोकस करना है, ट्रेनिंग ते फोकस करके अपना टारगेट अचीव करना है, सफलता हासिल करनी है। सफलता हासिल करन दे नाल तेनू जो है एक सानू भी प्राउड फील होएगा ते सारिया नू सारे फैमिली मैंबर्स नू पूरे देश नू एक प्राउड फील होएगा कि साडा बच्चा जेड़ा है वो अपने पूरे एम ते पहुँच गया। बिल्कुल, जे गल करिए कनवरप्रीत दे बचपन की, जो गल करिए आपां किस तरह का उसका सुभाव सी, क्योंकि अक्सर बच्चे शरारती बहुत होंदे आ बचपन, तो उसका किस तरह का सुभाव? देखो बच्चे सारे शरारती होंदे हन, ते जे बच्चा शरारत ना करे तो फिर बच्चा ही कदा शरारती तो सी, हर पासे नसना भजना खेडना हर पासे, पर पढ़ाई च भी बहुत अच्छा सी, बहुत अच्छा सी पढ़ाई च। क्योंकि उसदे मैथ दे टीचर कहंदे सन कि मैं प्राउड फील करदा, पचोरी सर, एन पचोरी सर सीगे, वो कहंदे सीगे कि मैं इहदा मैथ देख के मैं हैरान हाँ कि ये 100 विचों 100% नंबर तो पक्का लैन वाला बच्चा है। लेकिन स्कूल वाले ने भी बहुत प्राउड फील किया इस गल ते कि मैडम का बच्चा जिहड़ा वो अगे गया, इस स्कूल का बच्चा अगे गया, उन्होंने भी बहुत प्राउड फील किया। कल दे लगातार फोन आ रहे हैं। स्कूल गए सी तुसी दस्या उन्होंने जाके? नहीं, फोन ते ही गल हुई सी, फोन ते जो उन्होंने मीडिया ते न्यूज़ देखी उन्होंने फोन आने शुरू हो गए, तो उन्होंने बहुत खुशी हुई। छोटे होंदियां वो हर फील्ड में अच्छा सी, म्यूजिक विच भी अच्छा सी, डांस विच भी अच्छा सी, हर एक्टिविटी विच वो पार्टिसिपेट करता सी। मार्च पास हुंदी सी सब तो पहला हुंदा सी क्योंकि साढ़े स्कूल चार हाउसिज हैं, तो उन्होंने सब तो पहला वो अगे हुंदा सी, ते सारे टीचर एक प्राउड फील करते सन कि मैडम का बच्चा बहुत अच्छा है। कोई शरारत कनवरप्रीत दी याद होवे? देखो शरारतां तां बहुत हुंदियां हन, बहुत सारियां याद भी हुंदियां हन, चलो मतलब बहुत ज़्यादा नहीं आपां एक्सप्लेन कर सकते, तो थोड़ियां बहुतियां शरारतां दादी दे नाल शरारतां कर लईयां कि दादी जी मैं तुहानूं खुले पैसे दिना, तुहानूं 80 रुपया दिना, तुसीं मैनूं 100 दे दो, वह सब तो वड्डी शरारत है। तो वह दादी नाल बहुत, दादी का प्यारा सीगा, दादी की सेवा भी उन्हें बहुत की, अपने भरा दे नाल जिहड़ा वड्डा भरा कुलप्रीत सिंह है जो इस वेले न्यूजीलैंड दे विच है, वह भी मैरिड है, तो उसकी एक बच्ची है, उनके नाल बहुत प्यार है, उनदियां विशेज भी उनके नाल हन क्योंकि दोनों ही BSF स्कूल में पढ़े सी, तो शरारती दोनों ही सी। है तुसीं की सोचा सी कनवरप्रीत नूं वड्डा होके की बनाना चाहते सी? कमरप्रीत बारे जां कुलप्रीत बारे मैं सिर्फ यही सोचा सी कि जो इन्हों का मन चाहेगा उ करे, प्रैशर नहीं देना कि तू यही करना है, क्योंकि प्रैशर नाल बच्चे का बच्चा डिप्रैशन में चल जाता है। हमेशा प्रैशर उन्होंने देना चाहिए जो बच्चे कुछ भी नहीं करते, ये टैलेंटेड बच्चे सिगे, इन्होंने कुछ ना कुछ करना ही सी, ते उनका ड्रीम सी आर्मी का, उन्हें आर्मी वाला ड्रीम अपना पूरा किया, छोटे का सीगा वड्डे का सी कुलप्रीत सिंह का कि मैं बाहर जाना है, मैं बाहर जाना है, तो वह अपना डिप्लोमा करके वो बाहर चला गया। बिल्कुल, फिर मैं एक बार तेरे को आना भी बच्चे का शुरू तो ही सुपना रहा फौज के भारत की फौज के नहीं हो सकता, चलो USA की फौज हो गई, लोगों के भी काफ़ी फोन आते पे ने। कनवरप्रीत ना जो ताड़ी गल हुई जो उन्हें फोन किया भी मैनू वैसे ही लग्या भी फौज के भर्ती हो सकता, उस समय की किस तरह का लगे? उस वेले उन्हें मेरी सलाह लैन की कोशिश की मैं हूँ इस स्टेप के उत्ते जावा या ना जावा, मैं उन्हें यही सलाह दी सी, मैं कहा देख तैनू एक चांस मिले, तेरा ड्रीम है, मैं तो यही चाहवागा कि तू अपना ड्रीम पूरा कर, ठीक है दिक्कत आनगियां माड़िया मोटिया, फैमिली लाइफ है, मैरिड है, थोड़ी बहुत तकलीफ होएगी, पर उन्हें तू पार करके अपना ड्रीम पूरा कर सकता, तेनों एक मौका मिले, और उन्हें उन्होंने एक्सैप्ट किया। वो अपने इन-लॉज दे विच भी फर्स्ट कैंडीडेट है जो एक US आर्मी दे विच गया, उन्होंने भी एक बहुत प्राउड फील करते हैं। बिल्कुल,
मैं एक सवाल पूछना चाहना भी दिक्कत जो आदि बच्चा कितना ना कि हिम्मत हार जाता वो समा कनवरप्रीत भी आया होना उदो भी तुम कि किस तरह हौसला उस जो थोड़ा डिले हो प्रोसैस तो उन्होंने लगा कि शायद मैं नहीं जा पावगा जोड़ा मैं दसिया कि रिलीजियस अकोमोडेशन काफ़ी टाइम लगा क्लीयर होंद तो काफ़ी हरी फील होया कि शायद डिले हो रहा है कि शायद मैं नहीं प्रोसैस कर पाऊँगा पर उन्होंने कहते कोई गल नहीं तू तो ट्राई कर टाइम लगता कोई नहीं अज या कल जो भी जो रिजल्ट मिलेगा सानू एक्सैप्टेबल है क्योंकि ये साढ़े हाथ च नहीं साडा फर्ज है कर्म करना फल साढ़े हाथ च नहीं जो फल मिलेगा आइदर तू अगे जाएगा या नहीं जाएगा साढ़े हाथ च नहीं है तू अपने ट्राई कर पूरी कार नू लै के भी गलबात होंदी रही है क्योंकि अपना धर्म भी उसने नाल ही रखिया है बिल्कुल अपना धर्म नाल निभा रहा है यही चीज़ उन्हें सारों पहला जो सर्जन टेलर जी का मैं नाम लिया कि जो गल हुई इन्हें उन्होंने दसिया कि मैं इदा अमृतधारी सिख हाँ कि मैं ये चीज़ा नहीं छड़ सकता तो कि मैं इन्हों के नाल ज्वाइन कर सकता उस बंदे ने फिर अपने लैवल पर सारा इन्वेस्टिगेट करके एक उत्थे US आर्मी च सर्विस कर रहे हैं लैफ्टिनेंट कर्नल कमल सिंह कलसी वो भी गुरत अमृतधारी सिख ने उन्होंने कहते इन्हें ऑनलाइन उन्होंने पेज सर्च किया उन्होंने यदि काफ़ी हेल्प की कि अपना रिलीजियस कंडीशन की कहना कई माता जी गल करना चाहते देखो आप रिलीजियस वाली गल कर रहे हाँ जिन्हें भी इन्हें नाल बच्चे सिगे कोई किसी स्टेट का कोई किसी का लेकिन हर एक ने इन्दे जो ये पाठ करता सी तो पुछते सिगे कि इस विच की है उन्होंने दसदा सी तो बड़े ध्यान नाल सुनते सन उन्होंने एक एक विश्वास हो गया कि गॉड इज वन गॉड है परमात्मा है जो हर किसी की मदद करता है वो बड़े इंट्रस्ट के नाल इन्हों इस को शब्द सुनते इन को बाणी सुनते फिर उनका अर्थ समझते उन्होंने इंग्लिश में प्रॉपर समझाता सी ते फिर वो भी इन्दे नाल काफ़ी ज़्यादा अटैच हो गए क्योंकि संडे दे संडे इन्हों एक दो घंटे मिलते सन कि तुसी अपना एक जगह हैगी है उत्थे सारे बैठ के अपने अपने रिलीजियस के मुताबक अपने अपने धर्म के मुताबक तुसी अपनी पाठ पूजा कर सकते हो लेकिन जदों इन्दा सुनते सी लेकिन वो सुन सुन के उन्होंने एक इंट्रस्ट पैदा होया कि एक सिख धर्म कित्थे तक है और कित्थे तक इनकी बाणी जाती है वो इनके बारे पूरा डिटेल लैके उन्होंने बहुत ही खुशी महसूस होंगी सी बिल्कुल मैं सवाल कर लगा ही तुहानू भी की मैसेज देना चाहते हो उन्होंने जेडे हिम्मत हार के बह जाते हैं कहते नहीं यार हूँ मैं तो हार गया मैं कुछ नहीं कर सकता हिम्मत कभी नहीं हारनी चाहिए साडा फर्ज है कर्म करते जाना एफर्ट करते जाना सक्सैस जी है साढ़े हाथ नहीं है ये है भी एफर्ट अपना सीरीयसली होना चाहिए कर्म जोड़ा अपना पूरे जोर ना करो वो कोई कमी ना आन दो रब थोड़ा साथ देगा तुम अगे लंघोगे कोई यहोजी गल नहीं हूँ यदि कमरप्रीत की आप एग्जाम्पल दे सकते हैं जे कहता मैं नहीं सिलेक्ट होया बह जाता पर ड्रीम ये अंदर से उत्थे जाके इन ओपरचुनिटी मिली इन्हें फिर ट्राई किया भी माड़िया मोटिया दिक्कत आई बीइंग अमृतधारी सिख होन दे कि स्पेशल परमिशन चाहिए इनू वो इनू स्टैप बाय स्टैप मिलती गई और फाइनली इन्हें अपना गोल अचीव किया और बीइंग पंजाबी होने के नाते यदा भंगड़ा बहुत पसंद करते उतों के लोग जोड़े दूजिया स्टेट्स के मुंडे ना उत्थे US के बहुत पसंद करते कहते सानू ये स्टैप सिखा भंगड़े के और इन्हें करके भी दिखाए मेरे को एक वीडियो मैं तुम्हें भी सांझी करा दिखाई दौ तुम आप कैमरे भी दिखा दें भी कनवरप्रीत दियाँ वीडियो भी है जड़िया ट्रेनिंग टाइम दियाँ भी है भंगड़ा पाते दियाँ भी है वह भी तुहाडे नाल सांझियां करते हैं नाल दी नाल तस्वीर भी तुहाडे नाल सांझियां करांगे तुसी देखिया भी किस तरह कनवरप्रीत ने बचपन दे विच एक सुपना देखिया सी फौजी बनन दा भारतीय फौज दे विच उसने जड़ा एक बारी जड़ी इंटरव्यू भी दिती पर असफल हो गया पर फिर भी सुपना दिल दे विच सी जदों USA चला गया अपने सुपने नू सरकार कीता अपने धर्म नू अपने नाल रखिया ते गुरुआं ने भी उसका साथ दिता उसका सुपना पूरा होण ते एक भंगड़े की वीडियो है वह भी तुहाडे नाल सांझी करदे आ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਨਵਰਪ੍ਰੀਤ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਹੈ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਫੌਜੀ ਸਾਥੀ ਹੈਗੇ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭੰਗੜਾ ਸਿਖਾਉਂਦੇ ਹੋਏ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਹੈ
इस दे नाल ही उन्हां लोकां नूं भी कन्वर प्रीत तो एक सबक लैना चाहिए जिहड़े हिम्मत हार जांदे आ अपने सुपनियां नूं सरकार नहीं कर सकदे। हिम्मत नहीं हारनी चाहिए, जोश रखना चाहिए तो अपने सुपने जड़े सरकार करने चाहिए। कैमरामैन सुशील के नाल मनवीर सभरवाल, लिविंग इंडिया न्यूज़, जलंधर।